सतनाम वाहिगुरु साहिब जीओ, थर थर कंपै जीअड़ा, थान विहूणा होए, थान मान सच एक है, काज न पीटै कोए, थर थर कंपै जीअड़ा, थान विहूणा होए, थान मान सच एक है, काज न पीटै कोए, थिर नारायण थिर गुरु थिर साचा विचार, सुर नर नाथ है नाथ तू निधारा आधार, सर्वे थान थनंतरी तू दाता दातार, जह देखा तह एक तू अंत न पारावार, थान थनंतर रब रहया गुर शब्दी विचार, अण मंगया दान देव सी वड्डा अगम अपार, थान थनंतर रब रहया गुर शब्दी विचार, अण मंगया दान देव सी वड्डा अगम अपार। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सतगुरु गरीब नवाज पातशाह दीन दुनिया दे मालक सर्व कला समर्थ, छतर चवर तखत दे मालक सतगुरु गुरु ग्रंथ साहिब जी दी चरण शरण अंदर सबाए मान सत्कार योग साध संगत जीओ, आप जी ने हजूर दे चरणा विच नमस्कार करके अपने मस्तक दे लेख भागशाली बनाए हैं। अज दी लड़ी वार विचार विच गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह जी दी बाणी विचों 934 अंग ते सबाए मान शब्द जो कि गुरु नानक देव जी द्वारा उचारण किया गया है। इस बाणी दे उचारण दा स्थान दक्षिणी भारत विच नर्मदा नदी दा किनारा एक मंदिर है जिस दा नाम ओंकार है, उसनू ओंकार दा मंदिर कहिंदे हन। उत्थे एक पुजारी पत्थर दी मूर्ति नूं भी ओंकार ही कहिंदा सी। सतगुरु ए सारा भरमण करदे उत्थे पहुंचे ते उस ब्राह्मण नूं सीधे रस्ते पाउण दे यतन कीते। उस अधीन क्योंकि जदों भी किसे नूं मार्ग दिता जांदा है बाहरी तौर ते तां सड़कां बाहरों बदलदियां ने, पर अंदरूनी रस्ते जदों तब्दील करने होण सिवाए अखरां तों होर कोई जुगत नहीं है। साढ़े मन दे रस्तियां नूं बदलन लई सिर्फ ते सिर्फ अखर ने शब्द ने जो सदियां तों अमोड़ मन नूं रस्तियां विच भुले भटके मनुख नूं मार्ग प्रदान करदे ने। पर उह शब्द पूरे गुरु दे होण, उह शब्द जिउंदे होण, उहनां विच शक्ति होवे,
ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਬੁੱਝੇ ਹੋਏ ਕੋਲੇ ਵਾਂਗ ਨਾ ਹੋਣ, ਭਖਦੇ ਕੋਲੇ ਵਾਂਗ ਹੋਣ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਮਰੱਥਾ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਬੁਰਿਆਈ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਉਣ ਦੀ। ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹੋਣ, ਉਹ ਕੋਈ ਸੰਸਾਰ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨਾ ਹੋਣ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਖਰ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਰਤੇ ਜਾਣ, ਪਰ ਅੱਖਰਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ। ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਗ ਅੱਖਰ ਅਗਨੀ ਬਣ ਕੇ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਈ ਜਨਮਾਂ ਦੇ ਕੂੜੇ ਕਬਾੜ ਨੂੰ ਸਾੜ ਕੇ ਸੁਆਹ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਸੜਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਕਸ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਅਗਨੀ ਵਿੱਚ ਦਗਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੁੱਧ ਸੋਨਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਆਪਣਾ ਆਪ, ਜਿਹਦੀ ਲਿਸ਼ਕ, ਜਿਸ ਦਾ ਚਾਨਣ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਹੈ। ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ 'ਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ, ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆ ਸੀ, ਸੱਚ ਤਾਂ ਪਰ ਜਾਣੀਐ ਜਾਂ ਰਿਧੈ ਸੱਚਾ ਹੋਏ। ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰਲੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਅਗਨੀ ਨੇ ਉਹਦੇ ਜਾਅਲੀ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸਾੜ ਸੁੱਟਿਆ, ਜੋ ਨਿਕੰਮਾ ਸੀ, ਬੇਕਾਰ ਸੀ, ਦੁੱਖ ਭਰਿਆ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੁੱਧ ਹੀਰਾ ਨਿਕਲਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਮਕਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਮੌਲੀ ਧਰਤੀ, ਮੌਲਿਆ ਆਕਾਸ਼, ਘੱਟ ਘੱਟ ਮੌਲਿਆ ਆਤਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਨ ਮੌਲਿਆ ਦਾ ਅਰਥ ਖਿੜਨਾ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਨ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਤੋਂ ਬਚਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਅਸਲੀ ਲਿਸ਼ਕ ਮਨੁੱਖ ਆਪ ਦੇਖਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨੂਰ ਨੂੰ, ਆਤਮ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨੂੰ ਵੇਖ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਚਾਰਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਧਰਤੀ ਵੀ ਹੁਣ ਚਮਕ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮਨ ਚਮਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਹਾਂ, ਉਵੇਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਸੱਚਾਈ ਤੇ ਇਹ ਹੈ, ਜਗਤ ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਸੰਸਾਰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਆਪਣਾ ਆਪ ਹੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਮਨੁੱਖ ਖੁਦ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਦਾ ਸੰਸਾਰ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਖੁਦ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦਾ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਏ, ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੀ ਦਿਸਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਵੇਂ ਦਾ ਦਿਸਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਵੈਸੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਐਨਕ ਲੱਗੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ, ਉਵੇਂ ਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਆਹ ਹਾਲ ਹੈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਅੱਖ ਇਹਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਵੱਖਰਾ ਵੇਖਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਦਾ ਦਿਸਦਾ ਪਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਆਦਮੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਚਮਕਾ ਦੇ, ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਸੋਨਾ ਬਣਾ ਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ, ਆਦਮੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨਾ ਚਾਨਣ ਕਰਦਿਆਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਹਨੇਰਾ ਬਚੇ ਨਾ, ਇੰਨਾ ਚਾਨਣ। ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਹੋਣੀ ਇੱਕ ਕਹਾਵਤ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੇ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸੂਰਜ ਨਹੀਂ ਡੁੱਬਦਾ। ਉਹ ਇੱਕ ਸੱਚਾਈ ਤਾਂ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਇੰਨੀ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸੂਰਜ ਡੁੱਬਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਪਹੁੰਚ ਇੰਨੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਤੱਕ ਚਲੀ ਗਈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਉਹਦਾ ਦੇਸ਼, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਦਿਨ, ਜਿੱਥੇ ਸੂਰਜ ਜਾਂਦਾ ਅੱਗੇ ਉਹਦਾ ਦੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਦਿਨ ਚਾੜ ਦਿਆਂ, ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਸੋਨਾ ਬਣਾ ਦਿਆਂ, ਚਮਕਾ ਦਿਆਂ। ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਰਹੀ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਂ ਸੂਰਜ ਚੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਂ ਸੋਨਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਅੰਦਰਲੀ ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਧੋਖੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲੀ ਹੈ, ਜੇ ਕਾਲਖ ਨਾਲ ਭਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਚਾਨਣ ਨੇ ਤੇਰਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਵਾਰਨਾ। ਜੇ 100 ਚੰਦਾ ਉਗਵੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਸੂਰਜ ਚਾੜਿਆ ਨਾ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਬਈ ਪੂਰਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੱਛਮ ਤੱਕ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ, ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ
कलकत्ते तो लैके सारी धरती अपने पंजे विच लै लिया, सूरज चढ़ा दिता, वाकई चढ़ाया। गुरु ग्रंथ साहब जी कहिंदे तां एक धरती ते सूरज चढ़िया, सौ धरतियां ते हजारां धरतियां ते भी बंदा सूरज चढ़ा दे, यानी कि हजारां धरतियां ते कब्जा कर लवे। जे सौ चंदा उगवें सूरज चढ़ें, हजार एते चांदन होंदे आ गुरबिन कोर अंधार। गुरु दे इत्थे अर्थ ने आत्मा का प्रकाश। पर कबीर साहब कहिंदे असी दूजे पास्यों सूरज चढ़ाया, पछम फिर चढ़ावै सूर। गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी पढ़ के वेखो, कहिंदे दुनिया ने पूर्व वाले सूरज ते भरोसा किया, जिहड़ा पूर्व वालों चढ़दा है उहदे ते आधारित ज्यों रहा मनुख। असी कहिंदे डुबण वाले पास्यों सूरज चढ़ाया, हुण डुबना कित्थों है, चढ़ ही उत्थों पिया जिथे डुबदा है। पछम फिर चढ़ावै सूर, सूरज चढ़ाई उधरों दिता जिथे सारे सूरज डुबदे ने, हुण डुबण दा सवाल ही नहीं। जिंदगी शुरू ही उत्थों कर दित्ती जिथों मौत आउंदी संसार दी, हुण मौत दा रस्ते बंद कर दिता, रस्ते ही नहीं रहा। इस करके दोपहर भी एक थां ते बेनती कर रहा सी, संत विच ते साडे विच इन्ना ही फर्क है, संत दे दो जन्म ने, साडा इको ही जन्म है। एक जन्म असी सारिया ने लिया है पर दूजा नहीं लै सके। एक जन्म शरीर का है, दूजा जन्म गुरु नानक दे घर दे विचों नाम की दात द्वारा अपने आपे नूं जन्म देना है। बड़े घट लोग ने जिन्हों के दूसरा जन्म हुंदा है। एक जन्म तो आप सारिया का ही, एक जन्म माँ बाप के घर विच होया है। माँ ने सानू जन्म दिता है, पिता ने, वो साढ़े शरीर का जन्म होया। सतगुरु कहिंदे इत्थे रुक क्यों गया है, ਇਹ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਸਾਧਨ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਤੂੰ ਦੂਜੇ ਜਨਮ ਵਿੱਚ ਜਾਵੇਂ। ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇਹ ਜਨਮ ਪਿਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਜਨਮ ਲੈਣ ਦੇ। ਉਹ ਬੰਦ ਹੀ ਪਿਆ ਹੈ, ਆਂਡੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ। ਇਹ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਉਦਾਹਰਣ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਦਿੱਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਰ ਖਾਣੀਆਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜੀਵ ਜਨਮ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਨੁੱਖੀ ਜਨਮ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਸਿਰਫ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨੁੱਖ ਆਂਡੇ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ। ਚਾਰ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਅੰਡਜ ਜੇਰਜ ਸੇਤਜ ਉਤਬੁਜ, ਸੇਤਜ ਕੀਨੀ ਉਤਬੁਜ ਖਾਣ ਬਹੁਰ ਰਚ ਦੀਨੀ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਜਨਮ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਜੇਰਜ ਰਾਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਆਂਡੇ ਰਾਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਂਡੇ ਦੇ ਜਨਮ ਦੀ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਫੂਟੋ ਆਂਡਾ ਭਰਮ ਕਾ ਮਨੈ ਭਇਓ ਪ੍ਰਗਾਸ਼, ਕਾਟੀ ਬੇੜੀ ਪਗੈ ਤੇ ਗੁਰ ਕੀਨੀ ਬੰਦ ਖਲਾਸ, ਗੁਰ ਸ਼ੀਤਲ ਨਾਮ ਦਿਓ ਤਪਤ ਕੜਾਹਾ ਬੁੱਝ ਗਿਆ, ਗੁਰ ਸ਼ੀਤਲ ਨਾਮ ਦਿਓ। ਆਂਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦਿਓ, ਪੰਛੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਦੋ ਵਾਰੀ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪੰਛੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਪੰਛੀ ਹੈ, ਇੱਲ ਹੈ, ਬਾਜ ਹੈ, ਕਾਂ ਹੈ, ਚਿੜੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਪੰਛੀ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਆਂਡੇ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜਨਮ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆਂਡਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਉਹ ਆਂਡਾ ਟੁੱਟਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੱਚਾ ਨਿਕਲਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਦੋ ਜਨਮ ਨੇ ਪੰਛੀ ਦੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਸੰਤ ਨੂੰ ਪੰਛੀ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਬਿਹੰਗਮ। ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਏਗਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਗੌੜੀ ਬਾਵਨ ਅੱਖਰੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ ਵਿਚਾਰੀ ਸੀ, ਰਹਿ ਬਿਹੰਗਮ ਕਤੈ ਨਾ ਜਾਈ, ਅਗੈ ਗਹਿ ਗਏ ਗਗਨ ਰਹਾਈ। ਬਿਹੰਗ ਸ਼ਬਦ ਸੰਤ ਵਾਸਤੇ ਵਰਤਿਆ, ਪੰਛੀ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਗਿਰਾਹਾ ਜਰ, ਪਰੰਦੇ ਦੇ ਅਰਥ ਨੇ ਪੰਛੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦੋ ਦਰਵੇਸ਼ ਅਤੇ ਪੰਛੀ ਇਕੱਠੇ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਉਹ ਆਮ ਕਹਾਵਤ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੱਲੇ ਕਦੇ ਨਾ ਬੰਧਦੇ ਪੰਛੀ ਅਤੇ ਦਰਵੇਸ਼। ਦਰਵੇਸ਼ ਨੂੰ ਪੰਛੀ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਹੈ?
गुरु ग्रंथ साहब जी ने भी किया, होर विचारधारा ने भी किया, वो ता ही किया है क्योंकि पंछी का जन्म भी दो बारी होंदा है। एक बारी उहदी मां पंछी मां आंडे दे राही जन्म देंदी है ते दूसरी बारी वो आंडा टुटदा ते पंछी बाहर निकलदा है। संत भी इसे तरह आ ते साध संगत जिहड़ा शरीर जिहना सच यह है आंडा ही, इस तो वध कख भी नहीं है। आंडे ही तुरिया फिरदा सारे आपां जिहड़े तुरे फिरने आ, जे आंडा टुटा है नहीं। असी एक गर्भ विच भरम विच हाँ, आंडे विच हाँ, भरम दे आंडे विच, पर असी यही तो गलती कर ली। सतगुरु कहिंदे सब तो वड्डी गलती मनुख दी है वे इहने जिंदगी जीवन समझ लिया, इस जीवन जन्म समझ लिया, इहदे तो वड्डी होर कोई गलती नहीं। क्योंकि असी फिर कहिंदे आ कम हो गया हुण करना की है। इत्थे आ के साडी ते गुरु ग्रंथ साहिब जी दी विचारधारा अलग हो जांदी है, सानू पता ही नहीं वो विचारधारा है कि गुरु साहब कहिंदे तू अजे अद्धा जन्मिया, जन्म दे अद्ध विच आया, तेरे शरीर दा जन्म होया है, अजे तू नहीं जन्मिया, तेरा आंडा टुटेगा अजे भरम दा, तेरे ख्यालां दा आंडा तेरे जीवन दे दुआले वलेटिया होया उहनू तोड़ेगा गुरु, ते टुटेगा तां आंडा तां टुटदा है जे मां उहदे उत्ते बवे, ते आंडे तां टुटदे ने। अ जिथे आपां आ के बहिंदे आ संगत विच, इत्थे सेक मिलदा उस आंडे नूं, टुटण दी स्थिति बणदी। सिमरन की है, नाम की है, नाम यही है साडे अंदर नूं सेक दिंदा तां कि साडा अपना आप जन्म लै सके। तुसीं सुणिया एक बजुर्ग ने यह कह दिता सी गुरु गोबिंद सिंह पातशाह जी दे दरबार विच कि मैं 10 साल दा ते उम्र सी 80 साल, उन्हें कह दिता मैं 10 साल दा, सारे हस पए बई 10 साल दा चिट्टा दाड़ा उठन लग्या कंध नूं हथ पाउंदा है, इहदी उम्र 10 साल दी। किसी ने कहा की गल, समझ तो कम लवो, उन्हें कहा समझ तो इत्थे लै रहा पर तुहाडे सारिआं दी समझ विच नहीं आ रहा, मैं की कर सकना। पुछिआ की गल, कहिंदे 10 साल दा मैं, कहिंदे तू ते 80 साल दा, असीं पता कीता, कहिंदे 80 साल दा मैं मां बाप दे घर वल्लों गिणा ते 80 साल दा मेरा शरीर है, पर मेरा जन्म 10 साल तो होया, मैं गुरु गोबिंद सिंह दे चरणां नाल 10 साल तो जुड़िआ, उहदे तो पहला मेरा जन्म ही नहीं, उस आंडा सी एवें पिआ होया सी। आपां आंडे ते भरोसा कर लिआ है, आपां इस जिंदगी ते भरोसा कर लिआ। गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं पढ़ना होर चीज़ है, गुरु ग्रंथ साहिब जी नाल सांझ पाउणी एक होर गल है, ख्याल रखना दो चीज़ां ने, सतगुरु नाल सांझ पाउणी होर गल है। एक होर ख्याल मैं सांझा कर दिआं, सिख अपनी जिंदगी गुरु दे नाल गुरु ते सिख तो शुरू करदा है ते भरा तक आ के समाप्त कर दिंदा, चारे अवस्थावां लिखियां ने गुरु ग्रंथ साहिब दे विच। सो सिख सखा बंधप है भाई, पहला सिख सिख हुंदा है ते गुरु गुरु हुंदा है, फिर सिख सखा हो जांदा है, सखा दा मतलब मित्र बन जांदा है, दोस्त बन जांदा है, नेड़े आ जांदा है। गुरु नूं अपने अंदर दी गल कहिंदा है ते गुरु तो अंदर दी गल सुणदा है। आपां ते बाहरों बाहरों दी सुणने आ, गुरु दी गल कहिड़ी सुणने आ। पाठ कराया जी, लंगर कराया, ते लंगर कराया गुरु दी गल घट सुनी, अपनी आजादियां सुनाईयां, एडा वड्डा अन्या। सखा बन गुरु दा, सिख तो सखा, सो सिख सखा, सखा दे अर्थ ने मित्र, दोस्त, नज़दीकी, कट्ठे बहन वाले, गुप्तगू करन वाले, आपसी डूंगी गल करन वाले। सिख तो दूसरी दशा है सखा बनना, गुरु दा मित्र बनना, फिर बंधव बनना, रिश्तेदार बनना। फिर चौथी अवस्था है भाई, भाई का अर्थ है भरा बन जाना गुरु दे। गुरु नानक देव जी ने अपने पहले नाल तुरन वाले नूं भाई मरदाना कहा सी, भाई, भाई का मतलब भरा। तो मैं पिछे बेनती करके आया, भाई मरदाना जी ने एक दिन कह भी दिता सी, महाराज भरा तो कहिंदे उह भरा वाला काम भी करो, जिन्हों भरा कहीए ना जायदाद वंड के देनी पैंदी विचों अद्धी, भी इह मेरा भरा है, जायदाद बननी पैंदी है, वह दावा करता मैनू दिओ विचों कुछ। तो गुरु नानक साहब ने कहा, मरदानिया तेनू भरा क्या, दस की चाहिए तेनू, दियांगा। कहिंदे नहीं, तुसी सुक्का भाई कहिंदे हो, सुक्का भरा। कहिंदे दस की चाहिए,
उन्होंने कहा बाबा ना तेनू भुख लगे ना तेनू प्यास लगे ना तेनू मोह सताए परिवार का जां ते इस डोम नू भी अपने वर्गा कर लैनी ते साड़ी तेरे नाल निभणी नहीं। यह है भरा की गल गुरु नाल भरा बन जाना। पर यह गल वक्री है गुरु का भरा मित्र दोस्त रिश्तेदार बन के भी अपने आप नू एक थोड़ी जी निवाण ते गुरु तो अदब दे विच रहना यह बड़ा जरूरी है। इहदी जरूरत बहुत वड्डी है। पर पूरा सतगुरु तो कहिंदा मैं तेनू उदन ही सिख समझांगा जिदन तू मेरे वर्गा हो गया। यह है भी तो सच्चाई ना, यह तो एक सच है। पूरा गुरु यह कहिंदा है कि मैं तेनू उदन सिख समझूं जिस दिन तू मेरे वर्गा बन गया। उस तो पहला किवें सांझ बन सकती, उस तो पहला तो तू कलंक लाएगा, तू लाज ला देंगा मैनू, किवें हो सकना तू जिन्ना चिर मेरे वर्गा ही नहीं। एक सच्चाई है कि पुत्र दियां नाड़ां पुत्र दियां हड्डियां पुत्र दे हाथ पैर पिता जी ने होने चाहिए ने, तां उसका पुत्र है तां उहदी औलाद है। उहदे नैन नक्श अपने पिता वर्गे होने जरूरी ने, नहीं तो उहदे ते उंगल उठती है उहदे ते शक पैंदा है। असी कह दें असी भी तो गुरु के पुत्र ही हाँ। सतगुरु कहिंदे पहला चेहरा वेख के आ, मेरे नाल मिलता भी है कुछ तेरा, जा वेख के आ पहला शीशे विच मेरे नाल तेरा संबंध है कोई, मैनू कलंक ना लाई एवें धोखा ना दई। जिस दिन तू मेरे वर्गा होएगा कह सकेगा, कहण की लोड़ ही नहीं पैनी, लोगों ने कह देना गुरु का पुत्र है, कहण की जरूरत पैगी नहीं, तेनू ऐलान करने नहीं पैना। और यह भी मैं बेनती करा चेहरे दो प्रकार के ने, एक चेहरा बाहर लै एक चेहरा अंदर लै। सानू सतगुरु ने कृपा की बाहरला चेहरा दे दिता है, हुण आपां अरदास करिए अंदरला चेहरा भी दिओ सुभा वाला भी गुरु वाला। तो जिन्हां नू अजे बाहरला चेहरा नहीं मिलिया वह अरदास करिए भी सानू बाहरला चेहरा दिओ, क्योंकि थां बनेगी ना। तां तुसीं कदी वेखना आपां घर विच रखण वाला समान पहला खरीदने आ कि घर बनाउण तों बाद, एक बड़ा वड्डा सवाल है। कई सज्जन कहिंदे ने भी सिक्खी अंदर आवेगी तो बाहर भी रख लो, ये चीज़ एक वक्री है। पर याद रखो घर का फर्नीचर बाद विच खरीदया जाता है, पहला घर बनाया जाता है। रसोई का समान बाद विच खरीदीदा है, रसद पानी बाद विच खरीदीदा, पहला रसोई बनती है वो बाद विच खरीदीदा है। असी कहने मन सिख साडा, मन की सिक्खी बाद विच आएगी, पहला तन की सिक्खी तो कमा लीए जीवन में, थां तो बनाइए जिद भी सिक्खी रखनी, सिक्खी वाला थां ही कोई नहीं, अजे मकान कोई नहीं है। इस करके सखा तो सिख वो है जिहड़ा गुरु के नाल संबंध रखता है। तो दो जन्मों की मैं गल कर रहा सी, एक जन्म होया साडा माँ बाप के घर विच, दूसरा जन्म होना साडा गुरु के घर विच। जिवें आप जी बहिंदे हो ना आके संगत दे विच, इत्थे वो थां है जिवें एक पंछी माँ अपने बच्चे नू आंडे विचों जन्म देण वास्ते उहदे उत्ते बहिंदी है, अपने शरीर दी हीट द्वारा उस आंडे नू तोड़दी है। गुरु की संगत विच सिख प्यार नाल बवे ते नाम जपे ते बाणी सुने कीर्तन सुने, समझ लो साडा मन जिहड़ा है ये गुरु दे प्यार ते हीट दे नेड़े आ गया। हुण इस आंडे ने टुटना है, इत्थे ज्यों ज्यों इहनू असीं गरमैश देंगे रोज़ रोज़ सिमरन होवेगा बाणी सुणांगे, ये भांडा जिहड़ा है ये आंडा टुट जाएगा कवर भरम दा, जिहनू गुरु साहिब ने कहा फूटो आंडा भरम का, फूटो आंडा भरम का, फूटो आंडा। फूटो आंडा परम का, फूटो आंडा परम का, मन पयो परगास, मन पयो परगास, मन पयो काटी बेड़ी पग है ते, काटी बेड़ी पग है ते, काटी बेड़ी पग
गुर कीनी बंद खलास, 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 गुर कीनी बंद खलास। बंद खलास शब्द बहुत प्यारा है। तो गुरु नानक देव जी कहिंदे बंद खलासी भाणै होए होर आख ना सकै होए। बंद खलासी होनी बड़ी कठिन है। असी किसी बंधन विच पए होए हां ते अज दे शब्द नूं भी आपां लैणा समें दे विच जिहदे विच गुरु नानक देव जी कल दे श्लोक दे नाल मिलमे शब्द कह रहे ने जो उस ब्राह्मण नाल ओंकार की मूर्ति के पुजारी नाल संबंध हो के उचारे सन। कल दे विचार विच सतगुरु ने कहा सी कि जेड़ा मनुख इस शरीर नू पा के जो देवता है इस पत्थर दे देवते नू छड़ तेरा शरीर ही देवता बनाया परमात्मा, पर इहदे विचों एक वैगुरु नू भुला के जेड़ा रसा नू चुगदा है ते नाम नू विचों त्याग देंदा है उहदे खंभ टुट जांदे ने ते अवगणा दी भीड़ बन जांदी है। कल आपां विचारिया सी हुण उस भीड़ विचों निकले किवें, इह अज दस्सिया है क्योंकि पूरे गुरु की निशानी वह बीमारी दस के फिर दवाई भी दसदा है भी किवें निकलां। पहला दसणगे तैनू बंधन है, फिर दसणगे इस तरह बच सकेगा। अज कह रहे ने जिहड़ा मनुख अवगणा की दलदल दे विच फस गया है, दुखां दे विच घेरिया गया, उहदी हालात की है? कहिंदे थर थर कंपै जीड़ा, पहला राजो नरक तपो राज ते राज तो नरक। गुरु अर्जन देव जी भी कहिंदे ने गौड़ी वाहिगुरु श्लोक संस्कृति दे अंदर कि जेडे राजे लोग ने जिन्हों को संसार की ऐश इशरत ज्यादा है, दान परा पुरबेण पुचंते महीपते, पुरबले दान के अनुसार बंदे नू धन ते इज्जत मिलती है, पर उन्हों प्राप्त करके जे बुद्धि विपरीत हो जाए भ्रष्ट हो जाए। दान परा पुरबेण पुचंते महीपते, विपरीत बुद्धिंग मारत लोग है उन्हों की बुद्धि भ्रष्ट कर देंदा तन। नानक चिरंकाल दुख भोगते, फिर वह दुख विच डिग पैंदे। अज दा शब्द उस हालत विच थर थर कंपै जीड़ा, जदों आदमी मुसीबतां विच दुखां विच आ जांदा ना उहदे कर्मां दा फल हुंदा है, उत्थे उहदा फिर जिहड़ी जिंद है ना उह थर थर कंबदी, उहनूं सहारा कोई नहीं मिलदा। ते हजूर कहिंदे थान विहूणा होए, वह ऐसी दशा विच चल जाता है जिहड़े थां ते ना दवाई कम करदी ना दारू कम करदा, ते होर भी चीज़ां धार्मिक उपराले भी बंद हो जाते हैं। जिवें गुरु तेग बहादुर साहब कहिंदे ना बल छुटके हो बंधन परे कछु ना होत उपाए, कहो नानक कब ओट हर गज ज्यों हो सहाय। ये वह दशा है। सतगुरु कहिंदे थान विहूणा होए, विहूणे का अर्थ जिस थां ते ताकत ही छुट गई, जिस थां ते शक्ति ना रही। उस हालत दे विच कह रहे ने जदों दुखां दा मीह पै जाए जिंदगी दे विच, मुसीबतां मीह बन के वस जाण, उस वेले केड़ी चीज़ है जिहड़ी सानू सहारा दे सकदी है? सतगुरु कहिंदे थान मान सच एक है, उदों इक्को ही थां बचदा है इन्हां दुखां तों बचण दा, इक्को ही थां बचदा है मान। मान दा अर्थ है यह मन लैणा कि यह दुख मेरे ही कर्मा करके आए हैं। सब तो पहला कारज दुखां तों छुट्टण दा पहला स्टैप, होर कोई राह नहीं, पहला इत्थे आउणा पएगा, यह मनना ही पएगा दुख मेरे करके आया है, होर कोई कारण नहीं। उलामे छड्डने पैणगे, दूजियां ते आरोपित करना बंद करना पएगा, पहला तेनू मनना पएगा क्योंकि तेरी बंद खलासी उदों होनी जदों तू भाणे विच आया। बंद खलासी भाणे होए होर आख ना सकै कोई। थान मान मन लै तू प्रवान कर लै, क्योंकि दुख दा विज्ञान यह है
दुख नूं पूरी तरह स्वीकार कीतिया 50% दुख उस वेले खत्म हो जाता है। स्वीकार करन दी देर है, वो वध ही तां जदों असीं टकराउने आ उहदे नाल वी क्यों आया, नहीं सी आउणा चाहीदा, इहदे करके आया, उहदे करके आया। सब तो पहला नुकता है दुख तो बचण दा, प्रवान कर लैणा। तूं प्रवान कर, परमात्मा तेनूं प्रधान बनाएगा। पंच प्रवान पंच प्रधान, पंचे पावे दरगह मान, पंचे सोहे दर रजण, पर प्रवान करन दी जाच सिख। थान मान मन लै उसनूं, यही थां है दुख नूं हटाउण दा। सच एक है, थान मान सच एक है, इको ही थां है कि उन्हूं मन काज ना फीटै कोई। फीटै दा अर्थ विगड़ जाना, तेरी जिंदगी दा कोई भी काम विगड़ेगा नहीं फिर, क्योंकि तू परमात्मा दे अगे समर्पण कर दिता, सरेंडर कर दिता, सौंप दिता। तेरा कोई भी कार्य हुण राह विच नहीं रहेगा। गुरु अर्जन देव जी ने बड़े थावां ते कहा, जां को चिंता बहुत बहुत देही व्यापै रोग, ग्रस्त कुटुंब पलेटिया कदे हरख सक कदे सोग, गौण करे चौकिन कुंटका घड़ी न बैसन सोए, चित आवै उस पार ब्रह्म तन मन शीतल होए। होर बचन कहे से राग दे विच, जां को मुश्किल आत्मणै ढोई कोई ना दे, लागू होए दुश्मना साख पे भज खले, सबो भजै आसरा चूकै सब असराओ, चित आवै उस पार ब्रह्म लगै ना तत्ती वाओ। ये मुश्किल विच घेरे हुए बंदे दी निशानी। जे को होवै दुबला, नंग भुख की पीर, कमजोर हो जाए माया दे तौर ते, दुबला हो जाए, नंग हो जाए, भुखा हो जाए, दमड़ा पल्ले ना पवे, कम करे पर बरकत ना पवे, जेब खाली रवे, दमड़ा पल्ले ना पवे, ना को देवे धीर, ते कोल कोई इस तरह दा भी नहीं जिहड़ा धीरज दे भी कोई गल नहीं हो जाएगा ठीक हो जाएगा, वह भी नहीं कोल। दमड़ा पल्ले ना पवे, ना को देवे धीर, स्वार्थ स्वाओ ना को करे, ना किछ होवे काज, कम भी ना मिले। गुरु अर्जन देव पातशाह कहिंदे, चित आवै उस पार ब्रह्म, निचल होवै राज। इन्नियां बरकतां ने उहदे नाल जुड़न दे विच, ते सतगुरु कहिंदे जे तू उहनूं इक नूं मन लेंगा, तेरा कार्ज कोई विगड़ेगा नहीं। हजूर कहिंदे, थिर नारायण, थिर दा अर्थ कायम, चढ़दी कला विच, क्योंकि जिस नारायण दे अगे तू समर्पण कर दिता है वो थिर है, उच्चा है, थिर गुरु। तेरा गुरु भी स्ट्रोंग ते शक्तिशाली है, थिर साचा विचार, ते ए विचार भी बड़ा शक्तिशाली है कि उहदे भाणे नूं मनना, उहदे अगे समर्पण कर देना। सुर नर नाथ है नाथ तू निधारा आधार, त्यो परमात्मा अकाल पुरख वाहगुरु उहनां नूं आसरा दिंदा, जिहड़े बेआसरे हो जांदे ने। देवतियां दा सहारा है, अनाथां दा नाथ है। हजूर कहिंदे, सर्वे थान थनंतरी, तू दाता दातार, जिहड़ा इस विश्वास नूं जिसने लभ लिया कि मेरा अकाल पुरख मेरे नाल है, मेरा सहाई है, मेरे कोल है, फिर वो हर एक थां ते अपने आले दुआले उहदी सत्या नूं, उहदी शक्ति नूं महसूस करन लग पे। जिन्हें उहदे ते भरोसा कीता, जय जय काज किरत सेवक की तहां तहां उठता वै, वो दौड़ के भज के उस थान ते उस सेवक की रक्षा करता है, उहदी सहायता करता है। सर्वे थान थनंतरी, तू दाता दातार, जै देखा तै एक तू अंत न पारा वार। पर यह विश्वास इन्ना गहरा तां बनता है जे गुरु के चरणा दे नाल जुड़ के जिंदगी नूं उजागर किया जाए, गुरु के मार्ग ते तुरिया जाए। विश्वास सीधा पैदा नहीं हुंदा, कहन नूं तां सारे कहिंदे ने परमात्मा नाल है। विश्वास उदों गहरा होवेगा जिस वेले साडी जिंदगी विच कुछ वापरेगा, उस तो पहला विश्वास गहरा नहीं होएगा। जिसने उन्हूं एक के हर एक थां ते देखिया, थान थनंतर सारिया थावां दे विच रब रहा, रब दा अर्थ समाया होया, तू दा थान थनंतर रब रहा गुर शब्दी विचार। पर यह विचार तां परपक होवेगी जे आपां गुरु के शब्द नाल सांझ पावांगे। अण मंगिया दान देवसी,
ਵੱਡਾ ਅਗਮ ਅਪਾਰ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਣ ਮੰਗਿਆ ਦਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਬਿਨਾਂ ਮੰਗਣ ਤੋਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਐਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਫਿਰ ਲੋੜ ਅਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਬਿਨਾਂ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਮਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਾਂ ਅੱਗੇ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਆਪ ਜਾਣਦੀ। ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਪਏ ਹੋਏ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ, ਇੱਕ ਤੇ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰ, ਇੱਕ ਤੂੰ ਉਹਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰ। ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸਹਿਜੇ ਸਹਿਜੇ ਦੁੱਖ ਦੀ ਇਸ ਦਲਦਲ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣਗੀਆਂ, ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲੈਣਗੀਆਂ। ਆਓ ਰਹਿੰਦੇ ਮਿੰਟ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਬੋਲਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਨਾ ਇੱਕੋ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਿਸਰਨਾ ਹੀ ਦਾਤਾਰ ਵਿਸਰਨਾ ਹੀ ਦਾਤਾਰ ਵਿਸਰ ਵਿਸਰਨਾ ਹੀ ਦਾਤਾਰ ਵਿਸਰਨਾ ਹੀ ਦਾਤਾਰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ ਆਪਣਾ ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨਾਨਕ ਚਾਹੋਏ ਹੋ ਨਾਨਕ ਚਾਹੋਏ ਹੋ ਨਾਨਕ ਚਾਹੋਏ ਹੋ
नानक चाओ ए हो नानक चाओ ए हो नानक विसर नाही दातार विसर नाही दातार विसर नाही दातार विसर नाही दातार अपना नाम दे हो अपना नाम दे हो अपना अपना नाम दे हो अपना नाम दे हो अपना गुण गावा दिन रात गुण गावा दिन रात नानक चाओ ए हो नानक चाओ ए हो नानक विसर नाही दातार विसर नाही दातार अपना नाम दे हो अपना नाम दे हो अपना सो सतगुरु बख्शिश करन अपनी नाम दी दात बख्श के निवाजन इनिया बेनतियां प्रवान करनिया बेअंत प्रकार दियां फुलां चुकां दी खिमा वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु